मम्मीज एंड डैडीज, वेलकम बैक माई चैनल किड्स एंड वर्ल्ड मम्मी। सो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि गर्मियों में बच्चों को जो है सर्दी जुकाम खांसी ये क्यों हो रहा है, उसका मेन कारण क्या है। देखो, गर्मी है, ऑब्वियसली बच्चा ठंडा पानी भी पिएगा, कोल्ड ड्रिंक भी पिएगा, आइसक्रीम भी खाएगा, 2 से 3 बार जरूर नहाएगा भी नहाएगा। तो बच्चा ये सब गर्मी में नहीं करेगा तो कब करेगा। देखो, सर्दियों में हम मान सकते हैं कि ठंड के कारण या बच्चे को जो है थोड़ी ठंड लग जाती है तो ऑब्वियसली बच्चे को जो है सर्दी जुकाम वाली जो है प्रॉब्लम हो जाती है। बट गर्मी में ये सारी चीजें भी बच्चा करेगा ही करेगा। क्यों? क्योंकि गर्मी यहाँ होती ही इसलिए है, आइसक्रीम खाने के लिए, खूब मस्ती करने के लिए, नहाने के लिए स्विमिंग पूल में। तो क्यों ना बच्चा जो है ये सारी चीजें करता भी रहे और उसको जो है सर्दी जुकाम जैसी जो है प्रॉब्लम हो भी ना। तो यही सारी बातें मैं आपको जो है इस वीडियो में बताने वाली हूँ कि बच्चों को आप जो है उसकी इम्यूनिटी पावर जो है उसकी कैसे स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं, और साथ ही साथ जो है ये कारण ये क्यों होता है बच्चों को सर्दी जुकाम। इतनी ज्यादा गर्मी हो रही है और बच्चों को जो है सर्दी जुकाम हो रहा है। साथ में आपको जो है इसमें बताऊंगी कि आप जो है ऐसे क्या घरेलू उपाय या होम रेमेडीज जो है अपना सकते हैं जिससे जो है आप अपने बच्चे के ऊपर जो है अप्लाई कर सकते हैं अगर उसको कभी जो है गर्मियों के टाइम पर सर्दी जुकाम तो हो रहा है। देखो, होता क्या है ना, सर्दियों के टाइम पर अगर सर्दी जुकाम होता है बच्चे को तो हम करते क्या है, उसको ज्यादा कवर कर देते हैं, उसको जो है गरम गरम चीजें खिलाते हैं, यानी गरम गरम तासीर वाली चीजें जो है बच्चे को खिलाते हैं। तो ऑब्वियसली बच्चा जो है उसको बहुत जल्दी जो है रिलैक्स मिल जाता है। उल्टा देखो, गर्मियों में ऐसा क्या करें, बच्चे को ना ज्यादा गर्म चीजें दे सकते हैं। क्यों? अगर गर्म चीजें देंगे तो बच्चों के जो है पिंपल्स वगैरह हो जाएंगे, दाने वगैरह हो जाएंगे, या और भी जो है बॉडी में रिएक्शन वगैरह हो सकते हैं। तो हमें ऐसा क्या उपाय करना है जिससे जो है बच्चे के अगर सर्दी जुकाम हो गया है गर्मियों में तो आप जो है उसको कैसे ट्रीट कर सकते हैं घर पर ही। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले बात करते हैं कि बच्चों की आप इम्यूनिटी को जो है कैसे स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं घर पर ही। देखो, होता क्या है ना, आपको करना क्या है, आप नींबू एक ऐसी चीज है ना, उससे भरपूर मात्रा में जो है विटामिन सी मिलता है, जो आपके बच्चे के लिए और आपके लिए बहुत ही ज्यादा इंपोर्टेंट रोल है। इससे बहुत जल्दी जो है इम्यूनिटी बढ़ती है। तो आपको करना क्या है, ठीक है, आप नींबू खाते भी होंगे, बच्चे को भी खिलाते होंगे, हर सब्जी में डालते होंगे, लेकिन आपको नींबू खिलाने या खाने का जो है बच्चे को एक सही तरीका बताती हूँ। तो आपको इसी तरीके से आपको जो है अपने बच्चे को जो है नींबू खिलाना चाहिए। आप क्या करिए, जैसे आप दाल बनाते हैं, लास्ट में जो है आप ऊपर से नींबू निचोड़िए, सब्जी बनाते हैं आप लास्ट में नींबू निचोड़िए, और इस तरीके से आप सैलेड वगैरह जो भी ऐसी चीजें जो है बच्चे को देते हैं तो आप लास्ट में ऊपर से जो है उसमें नींबू निचोड़िए। तो होगा क्या ना, जो भी नींबू से आपको मिलने वाले हैं विटामिन सी, तो उसको आपको भरपूर मात्रा में आपको मिलेंगे। ना कि आपको ऐसा करना है आपने दाल बनाई और बीच में नींबू डाल दिया और फिर दाल को जो है आपने उबाल दिया, या आप जो है जैसे सब्जी बनाते हैं, सब्जी बनाते बनाते आपने नींबू डाल दिया और फिर सब्जी को जो है पकाने के लिए रख दिया। आपको ऐसा बिल्कुल नहीं करना है। आप लास्ट में कोई भी चीज में आप नींबू का यूज करते हैं तो आपको करना क्या है, आपको लास्ट में जो है बच्चों के सब्जी में हो गया, ऐसी चीजों में आप जो है लास्ट में नींबू डालिए, तो तभी जो है बच्चे को भरपूर मात्रा में जो है विटामिन सी मिल पाएगा। या आप जो है बच्चों को ज्यादा से ज्यादा जो है नींबू पानी दीजिए, या आप जो है बच्चे को केला दे सकते हैं, वाटरमेलन दे सकते हैं। तो ये सारी चीजों में जो है भरपूर मात्रा में जो है विटामिन सी होता है। तो ऑब्वियसली आप इस गर्मी, इतनी ज्यादा गर्मी, ऐसा तो दिक्कत है नहीं ना कि उसने कहा सर्दी है और सर्दियों में हम बच्चे को केला खिलाएंगे या ज्यादा नींबू खिलाएंगे तो होगा क्या। देखो, उसकी तासीर वगैरह जो है थोड़ी ठंडी होती है तो बच्चों को जो है सर्दी जुकाम वगैरह जो है इससे जल्दी हो जाता है। गर्मी है, ऑब्वियसली इतनी ज्यादा गर्मी हो रही, तो आप जो है बेझिझक अपने बच्चे को जो है भरपूर मात्रा में जो है विटामिन सी दीजिए, जिससे जो है आपके बच्चे को उसकी इम्यूनिटी जो है स्ट्रांग रहेगी। सेकंड, आपको क्या करना है, बच्चे की जो है हाइजीनिक मेंटेन रखनी है। देखो, होता है क्या ना, बच्चा धूल मिट्टी में हो गया या वैसे भी बच्चा जो है खेलने जा रहा है तो उसके शरीर में से क्या हो रहा है ना, पसीना निकल रहा है। अगर वो पसीना जो है बॉडी खुद ही उसको एब्जॉर्ब कर लेगी तो होगा क्या, बीमारी होगी, क्योंकि वो बीमारी को बाहर फेंक रही है और उसी बीमारी को बॉडी दोबारा से एब्जॉर्ब कर ले रही है। तो बच्चे को जो है दिक्कत हो सकती है, या हेल्थ इशू, या रैशेस हो गया, दाने हो गया, ये सारी चीजें बच्चे को जो है फेस करनी पड़ सकती है। तो आपको करना क्या है, आपके बच्चा जो है जब भी बाहर से आता है, आपसे पॉसिबल हो पाता है, वैसे तो छोटे बच्चे हैं, ज्यादा छोटे बच्चे खेलने जाते नहीं है, बड़े बच्चे ही जो है खुद से खेलने के लिए जाते हैं, तो आपसे पॉसिबल हो पा रहा है तो आपको क्या करना है, जब भी
आपका बच्चा खेल करके आ रहा है तो आप उसको एक नहाना या बाथ आप उसको जरूर से जरूर दिलवाइए। देखो आप शाम का टाइम है तो एक क्विक बाथ दिलवा सकते हैं, तो उससे होगा क्या ना, जो भी उसके शरीर में जो पसीने के थ्रू जो है बाहर बैक्टीरिया हो गए, जर्म्स बाहर आए हुए हैं, तो वो क्या होंगे, पूरे जो है उसकी बॉडी से क्लीन हो जाएंगे और बच्चे को जो है एक अच्छी नींद भी आएगी रात को और बच्चे को जो है ये सारी प्रॉब्लम का सामना नहीं करना पड़ेगा। अब बात करते हैं कि कारण, देखो ये होता क्यों है, अगर सर्दी जुकाम बच्चों को हो रहा है तो कारण क्या है। देखो सबसे पहले तो मैं आपको बताना चाहूंगी बदलता मौसम जो है बच्चों के लिए बहुत ही खराब होता है। एक ये बदलते मौसम में ऐसा होता है ना कि बच्चों को जो है ना अचानक से ये कम्युनिकेबल जो डिजीजेस होती हैं ये बहुत जल्दी जो है फैलती हैं और बच्चे की बॉडी में जो है एंटर हो जाती हैं, तो इसलिए भी जो है बच्चों को जो है सर्दी जुकाम हो जाता है। या बच्चा जो आप क्या कर रहे हो, दिन भर उसको एसी में रख रहे हो, कूलर में रख रहे हो, एकदम से बच्चा शाम होते ही क्या कर रहा है, बाहर खेलने के लिए जा रहा है, तो ऑब्वियसली होगा क्या, देखो वो ठंडे में रहा है दिन भर, तो अचानक से वो रात को शाम के समय जो है खेलने चले गया, तो होगा क्या, उसका बॉडी का जो है वो डिसबैलेंस हो जाएगा, वो बैलेंस नहीं बना पाती, गर्म और ठंडे का बैलेंस जो है बॉडी नहीं बना पाती है, तो ऑब्वियसली बच्चे को सर्दी जुकाम वाली जो है प्रॉब्लम हो जाती है। तो आपको करना क्या है, जब भी आप बच्चे को, छोटे बच्चे को भी आप, अगर आपका बच्चा छोटा है या बड़ा है तो आप ये चीजें जो है दोनों में अप्लाई करिए। आप जब भी जो है मतलब लगता है कि आपको हाँ अब बच्चे को जो है बाहर ले जाना है, शाम के समय इवनिंग में थोड़ा हम बाहर लेकर के जाएंगे या बच्चा खेलने जाएगा, तो आप क्या करिए, उसको धीरे धीरे एसी से पहले जो है उसको धीरे धीरे उसका टेम्परेचर कम करिए और प्लस जो है फिर उसको पंखे में ले आइए, फिर धीरे धीरे जो है आप उसको बाहर ले जाइए। एकदम से आप उसको ठंडे से बाहर लेकर के जाएंगे तो ऑब्वियसली जो है बच्चे को ये सारी प्रॉब्लम हो सकती है। या साथ ही साथ जो है बच्चा क्या करता है ना, स्कूल से आ रहा है, उतनी इतनी गर्मी से आ रहा है, वो वहां से जो है स्कूल से आया, उसने जो है उसको गर्म भी हो रहा है और बच्चे को जो है नहाने का मन भी करता है, तो बच्चा करता है क्या ना, बिल्कुल डायरेक्ट कपड़े वपड़े चेंज करता है तो सीधे जो है वॉशरूम में चले जाता है, तो वहां पर क्या करता है, वो नहा लेता है, तो होगा क्या, देखो पानी ठंडा है और बच्चा जो है उसकी बॉडी जो है गर्म है, तो ऑब्वियसली बच्चे को वही सारी दिक्कत फिर से होगी, ठंडे गर्म वाली दिक्कत हो जाती, तो ऑब्वियसली बच्चे को फिर से वही प्रॉब्लम हो सकती है। या बच्चा आपका खेल करके आ रहा है तो वो एकदम से जो है वॉशरूम में चले गया नहाने के लिए, तब भी जो है बच्चों को प्रॉब्लम हो सकती है। तो आपको करना क्या है, जब भी जो है बच्चा खेल करके आ रहा है या स्कूल से आ रहा है तो आप क्या करिए, उसको 15 से 20 मिनट जो है उसको बैठाइए और बिल्कुल उससे रिलैक्स होकर के उससे बोलिए कि हाँ आप जो है 15-20 मिनट वेट करिए, फिर उसके बाद जो है आपको नहाना है। तुरंत आकर के आपको जो है बच्चे को वॉशरूम में ले जा करके या वॉशरूम में नहीं भेजना चाहिए, जिससे जो है बच्चों को ये सारी प्रॉब्लम हो सकती है। फ्रेंड्स अब बात करते हैं कि बच्चों को होम रेमेडीज यानी आप घरेलू उपाय क्या क्या कर सकते हैं। देखो होता क्या है ना, आपको करना क्या है, रात को जब आपका बच्चा सोता है, खाना वगैरह आपने जब बच्चे को खिला दिया, उसके आधे 1 घंटे के बाद आप क्या करिए, बच्चे को जो है एक मतलब गुनगुना दूध दीजिए और उसमें हो सके तो आपको क्या करना है, कच्ची हल्दी जो है थोड़ी सी पीस करके उसके दूध में डाल दीजिए, तो ऑब्वियसली बच्चे को एक क्या होगा ना, हल्दी में क्या होता है ना, एंटीबायोटिक होता है, एंटी फंगल होता है, तो ऑब्वियसली बच्चे के बॉडी में जाकर के ये वार्मनेस तो करती है और बच्चों को जो है कोई भी उसकी इम्यूनिटी भी स्ट्रॉन्ग करती है और प्लस कोई भी इन्फेक्शन वगैरह जो एंटर होता है उससे जो है फाइट करने में बहुत ज्यादा हेल्प करती है। तो आपको ये करना है। या आप क्या कर सकते हैं, बच्चे को जो है अगर सर्दी जुकाम हो रहा है तो उसको क्या करना है, आपने नींबू में जो है थोड़ी सी नींबू निचोड़ लीजिए आधा चम्मच और उसमें जो है थोड़ा सा शहद मिला करके बच्चे को जो है खिला दीजिए, तो इससे भी जो है बच्चे की बहुत जल्दी जो है सर्दी जुकाम वाली प्रॉब्लम जो है सॉर्ट आउट हो जाती है। या आपका बच्चा ये भी पसंद नहीं करता तो आपको क्या करना है कि आप अदरक का थोड़ा सा रस लीजिए, उसमें जो है शहद मिला लीजिए, फिर बच्चे को खिला दीजिए। आपके बच्चे को वो भी पसंद नहीं आता है तो आपको करना क्या है, बच्चे को आप जो है 1-2 लहसुन की कलियां लीजिए, उसमें थोड़ा सा शहद मिला दीजिए, फिर जो है बच्चे को खिला दीजिए। ऑब्वियसली आपका इन सारी प्रॉब्लम से जो है आपका बच्चे को जो है सॉर्ट आउट हो ही जाएगी। और साथ ही या आपका बच्चा आप जो है काढ़ा वगैरह आपका बच्चा पीता है तो आप क्या करिए, किसी अच्छी क्वालिटी का काढ़ा ले सकते हैं मार्केट से, अदरवाइज आप घर में भी बना सकते हैं। काली मिर्च डालिए, अदरक डालिए, तुलसी डालिए, बट आपको ये करना क्या है, इनकी सारी क्वांटिटी वगैरह जो है थोड़ी कम करनी है। क्यों? क्योंकि ये थोड़ी गर्म होती है और बच्चों की बॉडी के लिए गर्मियों के दिन पे ये सारी चीजें जो है ज्यादा अच्छी नहीं होती हैं। तो आपको ये सारी चीजें करनी है। बच्चे को इस तरीके से काढ़ा बनाइए, उसको जो है टेस्टी भी लगे और वो ज्यादा जो है स्ट्रॉन्ग ना हो। तो यही सारी बातें जो है आपको ध्यान में रखनी है।
ऑब्वियसली आपका इतनी सारी मैंने आपको लिस्ट बता दी है, तो ऑब्वियसली आपका बच्चा कुछ ना कुछ इसमें से खाना ही खाना चाहेगा और उसका जो है सर्दी जुकाम यूं चुटकी भगा करके भाग जाएगा। तो आप ये चीजें जो है ट्राई कर सकते हैं। अब बात करते हैं फ्रेंड्स, लास्ट है, मोस्ट इंपोर्टेंट है कि आपको डॉक्टर के पास बच्चे को कब लेकर के जाना चाहिए। देखो, बच्चे को अगर सर्दी जुकाम खांसी ऐसी कोई प्रॉब्लम हो रही है तो आपको करना क्या है, आपको 3 दिन से ज्यादा बिल्कुल भी घर में नहीं रुकना है। अगर आपका बच्चा जो है, आप 1 दिन ट्राई करिए, 2 दिन ट्राई करिए, 3 दिन आपके बच्चे को बिल्कुल रिलैक्स नहीं मिल रहा है तो आपको तुरंत डॉक्टर के पास जाना ही जाना चाहिए। या आपके बच्चे का जो है पहले दिन ही आपके बच्चे का जो है 100 डिग्री से ऊपर जो है उसका फीवर है, तो ऑब्वियसली आपको जो है तुरंत उसी टाइम जो है डॉक्टर के पास जरूर से जरूर जाना चाहिए। इसका मतलब है कि आपके बच्चे के बॉडी के अंदर कुछ ज्यादा ही इन्फेक्शन जो है एंटर हो चुका है, तभी उसका जो है आप इतनी सारी जो है चीजें ट्राई कर रहे हैं, तो उसका क्या है, ना बॉडी का टेम्परेचर कम हो रहा है, ना ही बच्चे का जो है सर्दी जुकाम वगैरह जो है कम हो रहा है। या बच्चे को सांस लेने में कोई प्रॉब्लम हो रही है, तब भी आपको जो है तुरंत अपने डॉक्टर से कंसल्ट करना चाहिए। तो आपको ये सारी प्रॉब्लम अगर आपके बच्चे को हो रही है, आई होप पहले तो हो ही ना, अगर हो रही है तो आपको तुरंत से अपने डॉक्टर से जो है कंसल्ट करिए या उनके पास जो है आप तुरंत जो है जाइए। तो फ्रेंड्स, मैंने आपको जो है ये गर्मी में जो है बच्चों को सर्दी जुकाम हो जाता है तो आप जो है उसके मतलब क्या वो किन कारणों से हो रहा है, क्या आप ऐसे जो है घरेलू उपाय कर सकते हैं, या आपको जो है डॉक्टर के पास कब जाना चाहिए, तो ये सारी चीजें जो है मैंने आपको अलग अलग तरीके से डिफाइन करके बताई हुई है। आई होप आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज एक लाइक और एक सब्सक्राइब जरूर करिएगा। अदरवाइज आपके फैमिली मेंबर्स में कोई बच्चे ऐसे हैं जिनकी जो है बहुत कम इम्यूनिटी है, उनको बार बार जो है सर्दी जुकाम वगैरह हो जाता है, तो आप जो है ये वीडियो जो है उनको भी जरूर से जरूर शेयर करिएगा, उनके बच्चों को भी जो है जल्द से जल्द हेल्प मिलेगी। थैंक यू वॉचिंग फॉर माई वीडियो किड्स एंड वर्ल्ड मम्मीज। बाय बाय।